चलो व्हाट्सअप गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। मैं भी बढ़िया हूँ। तो यार आ चुका है एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में वापस। तो आपने नोटिस किया होगा, आप जब भी रूम खेलते हो जो फिर गन की साउंड है वो नहीं आती है। तो आज हम उसी टॉपिक पर बात करने वाले कि इस ग्लिच को फिक्स कैसे करें। तो आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है, जाना है गेम की सेटिंग में और वहाँ से अपना अकाउंट लॉग आउट कर देना है। जैसे ही आपका अकाउंट लॉग आउट होता है तो साइड में आपको एक रिपेयर का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है और जो फर्स्ट वाला है उस पर कुछ भी नहीं करना है, जैसा है वैसे ही रहने देना। उसके बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पे मेरे में TDM का नहीं है क्योंकि मैंने अभी ट्राई करके देखा था ना, तो मेरा ग्लिच फिक्स हो गया। आपको यहाँ पे मैप्स में TDM का दिखेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद सबसे नीचे देखना है, यहाँ पे एक होगा रिपेयर रिसोर्स, उस पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली ओके कर देना है, ठीक है। तो मैंने ये पहले ही कर लिया इसलिए मैं ओके नहीं करूँगा। आपको ओके करने के बाद आपका गेम लॉग आउट हो जाएगा, मतलब होम स्क्रीन पे आ जाएगा, ठीक है। तो स्क्रीन पे आ जाएगा आपका, तो इस पर लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद ऐप इन्फो में जाना है। ऐप इन्फो में जाने के बाद स्टोरेज के बाद आपको डाटा क्लीन नहीं करना है। यहाँ पे नीचे लिखा होगा क्लीन कैच, उस पर क्लिक करना है, ठीक है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली अपना गेम ओपन कर लेना है। तो जब तक गेम ओपन होता है तो ये मेरा अकाउंट लॉगिन हो चुका है। तो मैं सिंपली जाता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे अरेना में, यहाँ पे आपको बस TDM डाउनलोड करना है, ठीक है। और उसके बाद आपका ग्लिच फिक्स हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं होता ना तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरी Instagram ID है, वहाँ के मुझे मैसेज कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा ना तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।